रिलैक्स। ठीक है, सांस खींचो, बॉडी को रिलैक्स छोड़ो, रिलैक्स छोड़ो, रिलैक्स छोड़ो, बस सांस पकड़ लो बस। एक लंबी सांस खींचो, छोड़ो, रिलैक्स छोड़ो, बॉडी को रिलैक्स छोड़ो, रिलैक्स छोड़ो, बस। रिलैक्स छोड़ो, रिलैक्स छोड़ो, बस। ठीक है ना? तो मैं इतनी रिलैक्स हूँ, मेरी बॉडी इतनी रिलैक्स है राइट नाउ, तो आई वुड रियली रिकमेंड कि मतलब 15 सेशंस मैं ले चुकी हूँ अब तक आपसे, तो मुझे लगता है कि मैं अभी कंटिन्यू कर सकती हूँ, क्योंकि इट्स नॉट अबाउट कि पेन कैसा है, बट इट्स अबाउट कि डेली लाइफस्टाइल में इतनी हेल्प मिलती है इसमें कि जो भी हम लोग काम करें ना वो बहुत बॉडी रिलैक्स है, मसल रिलैक्स है, तो वी कैन डू एवरीथिंग। थैंक यू। थैंक